दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को ठीक करने का घरेलू उपाय। बदलते मौसम का सबसे ज्यादा असर सेहत पर होता है। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है वो जल्दी ही सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। सर्दी, खांसी और जुकाम के कारण न तो आराम मिलता है और न ही नींद आती है। हालांकि लोग इसके लिए दवाइयों का सेवन करते हैं, लेकिन इससे जल्दी फर्क नहीं पड़ता। वहीं ज्यादा दवाइयाँ लीवर को भी नुकसान पहुंचा देती हैं। ऐसे में आज हम आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताएंगे जिसकी मदद से आपकी सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। तो आइए बिना किसी देरी के जानते हैं इसे बनाने का तरीका। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक बताशा। फिर इसके बाद हमें लेना है 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, कुछ इस प्रकार से। अगर आपके पास काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो आप यहाँ 4 काली मिर्च भी ले सकते हैं। फिर इसके बाद आपने लेनी है 2 लौंग और यह भी हमें इसमें डाल लेनी है। फिर इसके बाद आपने लेना है आधा चम्मच सौंठ पाउडर और यह भी हमें इसमें डाल लेना है। इतना सब कर लेने के बाद आपने लेना है 1 गिलास पानी, कुछ इस प्रकार से। और इस पानी में हमें ये सभी चीजें डाल लेनी हैं जो हमने अभी ली थी। अब आपने इस पानी को उबाल लेना है। आपने इसे तब तक उबालना है जब तक कि यह 1 गिलास पानी आधा नहीं रह जाता। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अच्छे से उबल जाने के बाद अब आपने इसे छान लेना है। छानने के बाद आपका ये नुस्खा लगभग तैयार हो चुका है। अब अंत में आपने लेना है 1 चम्मच शहद और यह शहद भी हमें इस पानी में डाल लेना है और इस पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद आपका ये नुस्खा पूरी तरह से तैयार हो चुका है। आप जानते हैं कि हमें इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों, जब भी आपको सर्दी, खांसी, जुकाम और कफ की समस्या होती है तब आपने मेरे बताए अनुसार इस नुस्खे को बना लेना है और इसे बनाने के तुरंत बाद ही इसे पी लेना है। और इसे पीने के तुरंत बाद ही आप केवल आधे घंटे के लिए सो जाएं। ऐसा करने से आपकी सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। आप इसका सेवन सुबह के समय और शाम के समय जरूर करें। लगभग 3 से 4 दिन तक ऐसा करने से आपकी ये सभी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।